वेलकम टू ट्रुथ्स वर्सेस ट्वीट्स चैनल। आज हम बात कर रहे हैं चोंगकिंग ईस्ट, दुनिया के सबसे बड़े हाई स्पीड रेलवे स्टेशन की। 1.5 मिलियन वर्ग मीटर में फैला ये 5 स्तरीय मेगा स्टेशन हर साल 10 करोड़ से ज्यादा यात्रियों को संभालने की क्षमता रखता है। ये स्टेशन चीन के दर्जनों बड़े शहरों को 350 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जोड़ता है। कैसा लगा आपको ये हाई स्पीड चमत्कार? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल ट्रुथ्स वर्सेस ट्वीट्स, क्योंकि अगली वीडियो में आने वाली है एक और नई कंट्रोवर्सी।